साथियों, आज हम लोग पल्मोनरी टीबी पे चर्चा करेंगे। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि अपने देश में ज़्यादा से ज़्यादा टीबी के मरीज खाँसी वाले मिलते हैं और जो खाँसी वाले टीबी के मरीज हैं, यही पल्मोनरी टीबी पेशेंट हैं। पल्मोनरी पेशेंट में क्या होता है कि उसके फेफड़े में माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया पाया जाता है, जो धीरे-धीरे करके फेफड़े को कमज़ोर कर रहा होता है और इसकी वजह से पेशेंट में खाँसी आना, खांसी के साथ बलगम आना और फेफड़ा जब ज़्यादा कमज़ोर पड़ जाता है तो खांसते टाइम फेफड़े से ब्लड भी आने लगता है और यही वो बीमारी है जो एक से दूसरे में फैलती भी है। तो इसलिए ज़रूरी है कि समय रहते इसकी जांच कराएं, इलाज कराएं और रेगुलर दवा के माध्यम से इस टीबी को ख़त्म करने का प्रयास करें।